हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाले हैं जेब्रोनिक्स J20 पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर और हम इस स्पीकर का साउंड टेस्ट करेंगे और हम बताएंगे कि कैसे इस स्पीकर को चलाया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, इस स्पीकर को अनबॉक्सिंग करते हैं। इस स्पीकर को हम अमेज़न से लिया था। इसका जो बाय लिंक है मैं वो डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। ये केबल, इसका बिल है, ये है यूजर मैनुअल, ये है स्पीकर। इस स्पीकर का 5 कलर मिल जाएगा अमेज़न पे। ये है ब्लू, चलिए फ्रेंड, इसको हम ऑन करेंगे। इसको हम ब्लूटूथ से कनेक्ट करके देखेंगे। ब्लूटूथ ऑन करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है। यहाँ पे आ जाएगा J20, पेयर करना है, बाद ये कनेक्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। साउंड क्वालिटी अच्छा है। इसके बाद हम इसको ऑक्स केबल से कनेक्ट करके देखेंगे। केबल का एक तरफ है माइक्रो SD पोर्ट, एक तरफ है ऑक्स है USB पोर्ट। चलिए इसको मोबाइल से कनेक्ट करके देखते हैं। इसके बाद हम दिखाएंगे कैसे माइक्रो SD कार्ड से चलाया जाता है। माइक्रो SD कार्ड को यहाँ पे आपको इनपुट करना है। इनपुट करने के बाद ऑटोमेटिकली वो माइक्रो SD साउंड प्ले हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना।